गाइस अभी जो आप मेरे पीछे ये पेड़ दिख रहे हैं अंजीर का, ये पेड़ भाई कोई मामूली पेड़ नहीं है, ये है भूतिया पेड़। जी हाँ गाइस, बचपन में मैंने इस पेड़ के बारे में बहुत सारी कहानियाँ सुनी है और बहुत सारे किस्से तो मेरे सामने भी हुए हैं। तो मैं आपको बताता हूँ, पहले आप इस पेड़ को देखो। ये देखो भाई, भाई कितना मोटा है और लगभग ज़्यादा तो मैं नहीं कह सकता गाइस, लेकिन लगभग 150 साल पुराना तो ये पेड़ है। और ऐसी ऐसी कहानियाँ गाइस हमने भी सुनी है। आप लोगों ने भी आपके आसपास में ऐसा कुछ होगा, पेड़ वगैरह, कुछ घर होगा टूटा फूटा जिसके बारे में आपने भी कुछ कहानियाँ, भूतिया कहानियाँ सुनी होगी। जैसे मैंने भी इसके बारे में सुनी है। आप मेरे सामने एक किस्सा घटित हुआ था, उसके बारे में बताता हूँ। एक छोटा बच्चा गाइस था, यहाँ पर खेल खेल रहे थे बच्चे, बहुत सारे थे। और वो उस छोटे बच्चा हमारे घर के पास में ही रहते थे पहले, अब तो नहीं रहते। तो उसको मतलब वो रात को लगभग शाम को 6 साढ़े 6 बजे ये वो यहाँ पर आया था। और रात को उसके साथ एक किस्सा हुआ था गाइस। मतलब वो डर रहा था, बोल रहा है कि मेरे को कोई डरा रहा है, और उसकी जीभ बाहर आ रही थी। गाइस मैं ये स्क्रिप्टेड नहीं है, ये कुछ ऐसे नहीं बोल रहा हूँ, ये मैंने खुद अपनी आंखों से देखा था। जब मैं 13-14 साल का था तब की बात है ये, ज़्यादा नहीं, लगभग 5-6 साल पुरानी ही बात है। तो ये सब मेरे सामने हुआ, उसकी जीभ बाहर आ रही थी, वो डर रहा था, फिर उसे हॉस्पिटल भी लेके गए थे। तो ऐसे बहुत सारे ऐसे 2-3 किस्से और भी है जो मेरे को थोड़े बहुत ही याद है, ज़्यादा याद नहीं है। तो ये सब इसके बारे में है भाई। और बचपन से हमको कहानियाँ भी सुनाई गई थी इस किस्से मेरे से। मैंने जो किस्सा देखा है उससे भी पहले हमको बताया जाता था कि रात को या फिर शाम को इसके पास नहीं जाना, मतलब रात होने बाद इसकी तरफ, मतलब इस पेड़ की तरफ देखना भी नहीं है। ऐसे किस्से कई हमको सुना है इस पेड़ के बारे में। ये देखो, और अभी तो ये पेड़ बहुत छोटा हो गया है, अभी तो इसको 3-4 साल में काट दिया जाता है, क्योंकि फसल फिर नहीं होती है ना, चाय आती है तो इसलिए इसको 4-5 साल में काट दिया जाता है, इसलिए ऊपर ऊपर से। तो फिर ये अब इतना बड़ा लग नहीं रहा है, लेकिन बहुत छोटा है। अभी 4-5 साल से इसके किस्से सुनने बंद हुए, लेकिन रात को तो अब भी यहाँ पर कोई नहीं आता है। पहले जितना होता था अब उतना डरावना यहाँ पर कुछ नहीं होता है, लेकिन अब भी जो है बहुत सारे ऐसे पंछी, डरावने पंछी यहाँ पर रहते हैं, सांप रहते हैं यहाँ पर, और मतलब बहुत सारे जानवर रहते हैं। जैसे उल्लू भी यहाँ पर रहता है, मैंने बहुत बार देखे इस पेड़ के नीचे सांप और उल्लू वगैरह। तो गाइस आपको क्या लगता है, कमेंट करके बताना कि ये सच है या फिर कुछ ऐसे भ्रम होता होगा, या फिर अपनी कुछ दिमाग का खेल है, या पता नहीं, मेरे को नहीं पता। मैंने जो देखा है वो मैंने आपको बताया। मेरा सिर्फ एक्सपीरियंस जो है वो आपके साथ शेयर किया है। और जो मैंने आपको बच्चे के बारे में कहानी सुनाई, तो उसके घर वालों से जब पूछा था तो उन्होंने कहा था कि इसके साथ तो मतलब ऐसे होते रहते, हम पहले जा रहते थे वहाँ पर भी ऐसे, कहीं अकेले घूमने जाता था तो हो जाता था। तो मतलब लेकिन बहुत सारी कहानियाँ इस पर मैंने और भी सुनी है, मैं उस एक की बात नहीं कर रहा हूँ, बहुत सारी कहानियाँ मैंने और इसके बारे में सुनी है। और कमेंट करके बताओ अगर आपके आसपास में ऐसी कोई भूतिया जगह हो, या फिर हमारे तो एक ये है और दूसरी और भी है जहाँ पर मैं जाके और भी नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा आपको। तो आप लोग बताओ, आपके यहाँ पर कुछ ऐसी कहानियाँ हैं? ये देखो गाइस, इसका तना कितना डरावना लग रहा है भाई। तो ये देखो, यहाँ पे देखो, इस लोकेशन को आप देख के बताओ, मतलब यहाँ पे कोई आता होगा, मैं आया हूँ वो भी। ये देखो भाई साहब, कितनी आवाज़ आ रही है। ये देखो मक्खियाँ भी है यहाँ पर, ये देखो मेरे को काट भी सकती है। ऊपर देखो भाई कितना, ये देखो इसको कैसे कैसे काटा गया है। ये देखो पूरा जड़ दिख रहा है, ये देखो भाई ऊपर से भी। और यहाँ देखो कितना डरावना लग रहा है ये भाई साहब, कोई भी डर जाए यार। बाय बाय भूतिया पेड़। गाइस रात को यहाँ पे आएंगे, देखते हैं क्या होता है। को गाइस फुल एक्सप्लोर करते हैं, रात को आके देखते हैं क्या क्या भूत हमें भी दिखते हैं कि नहीं दिखते। आज पता चल जाएगा भूतों का असली राज। बोतल में डाल के पकड़ के लेके जाएंगे उसको। तो गाइस रात को मैं 100% आऊँगा यहाँ पर, मतलब पूरी रात होने के बाद तो नहीं आऊँगा, थोड़ा थोड़ा जब अंधेरा हो जाएगा तब आएंगे। ये देखो गाइस कितना खतरनाक लग रहा है ये डरावना भाई साहब।
ये देखो गाइस, डरावना। गाइस ये देखो, रात को पेड़ कुछ ऐसा दिख रहा है। ये देखो भाई साहब, इतना डरावना है ये। गाइस मैं टॉर्च से दिखा रहा हूँ, ये देखो मेरे को तो ज़्यादा दिख रहा है, आपको कैमरे में कम दिख रहा होगा भाई साहब। तो गाइस फिलहाल जो है अभी ऐसा कुछ दिख तो नहीं रहा है मेरे को यहाँ पर, और कुछ आवाज़ें भी नहीं आ रही है। कल तो थोड़ी बहुत आवाज़ आ रही थी, आज तो जो है बिल्कुल शांति है, कुछ इतनी आवाज़ भी नहीं आ रही है। बिल्कुल आप सुनो, एकदम शांत है। ये मेरे को कुछ आवाज़ आ रही है जो कि बहुत दूर से आ रही है। ये है आटे की चक्की की आवाज़ है, जो कि निम्बल से आ रही है, लगभग 2-3 किलोमीटर दूर से। यहाँ पे तो देखो पंछी के अलावा और कोई आवाज़ नहीं है। और भाई जो कहानियाँ है ये सब 5-6 साल पुरानी है, लगभग 7-8 साल भी हो सकता है, 7-8 साल भी पुरानी हो। तो अभी तो ऐसा यहाँ पर कुछ ऐसा देखने को भी नहीं मिलता है अजीब, जो मतलब जिसको हम अजीब मान ले, या फिर कुछ ऐसा भूत टाइप। तो गैस अभी जो है मैं फिर से उस जगह पे आ चुका हूँ जिस जगह से मैं कल रात को भाग के गया था। भाई मतलब ऐसा कुछ हुआ नहीं था, लेकिन मैंने यहाँ पे कुछ ऐसा देखा भी नहीं था। मैं जब यहाँ पे आया था तो मैं थोड़ी देर रुका था, लगभग 45 मिनट्स के आसपास रुका था मैं। और पूरा अंधेरा, जब मैं आया था तब तो अंधेरा पूरा नहीं हुआ था, लेकिन मैंने पूरा अंधेरा होने के बाद भी यहाँ पर थोड़ी देर रुका था। लेकिन मेरे को ऐसा कुछ सस्पेंस दिखा नहीं, जैसे ये कुछ पता चल सके कि यहाँ पे सच में भूत वगैरह है। तो मेरे को ऐसा कुछ दिखा नहीं उस वक्त, और मेरे को नहीं लगता अब होगा भी यहाँ पर, क्योंकि मेरे को बहुत पहले इसके किस्से सुनने को मिलते थे जब मैं छोटा था। अब इसके बारे में ऐसा कोई किस्सा कभी सुनने को भी नहीं मिलता है, और ये सब बच्चों के साथ पहले होता था, मेरे को जहाँ तक पता है। और हर वीडियो में बोलता हूँ कि आई होप आपको व्लॉग पसंद आया होगा, लेकिन इस वीडियो में बोलूँगा आई होप आपको डर लगा होगा। फिलहाल मिलते हैं किसी नए ब्लॉग में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय। ओके गाइस, क्या आप लोग भूतों में मानते हो? कमेंट करके ज़रूर बताना नीचे।